हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक डिटॉक्स ड्रिंक या हर्बल ड्रिंक। आजकल डबल सीज़न चल रहा है, तो सभी को कोई ना कोई कफ रिलेटेड, स्ट्रेस रिलेटेड प्रॉब्लम तो है ना। सर्दी या ज़ुकाम इस तरह से प्रॉब्लम है। ऐसे तो ये ड्रिंक आपको किसी भी सीज़न में बहुत ताजगी देगी, एनर्जी देगी, रिफ़्रेश करेगी, इम्यूनिटी बूस्ट करती है। ये बहुत ही फ़ायदे कारक है ये आपके लिए। डाइजेशन के लिए भी अच्छी है और आपकी नेचुरल इम्यूनिटी स्टैमिना बढ़ाती है, आपको रिलैक्स रिलीव करती है और बहुत ही ज़्यादा वेट लॉस में भी हेल्प करती है। तो चलिए देखते हैं हर्बल ड्रिंक। तो दोस्तों, सबसे पहले इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लेने हैं वो हम देखेंगे। दोस्तों, हमें लेना है लेमन ग्रास, ग्रीन टी जिसको बोलते हैं। फिर लेंगे तुलसी के पत्ते। ये अलग अलग तुलसी के पत्ते हैं, कोई राम तुलसी कहते हैं, कोई श्याम तुलसी कहते हैं। ज़्यादातर जो ऐसे मिटे हुए पत्ते होते हैं वो ज़्यादा स्वाद देते हैं। फिर ये अदरक है, फिर आंवला, दालचीनी, ज्येष्ठ मध, अजवाइन, कलौंजी, पुदीना, जीरा, सौंफ, फिर इलायची पाउडर और हल्दर। फिर आपको चाहिए तो नींबू भी ले सकते हैं, इसमें नींबू का रस डाल सकते हैं, मध डाल सकते हैं और जैगरी भी डाल सकते हैं, शुगर भी डाल सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो चलिए नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर हम देखते हैं कैसे करना है। इसमें सबसे पहले प्रिपरेशन हमें बहुत सारी चीज़ें जो है कूट के लेनी है या थोड़ी मैश करके लेनी है ताकि उसका स्वाद पूरी तरह से उसमें उतरे, एक्सट्रैक्ट हो जाए। फिर इसमें मैं लौंग, 7-8 लौंग और कोठा पाउडर वगैरह भी ऐड करने वाली हूँ। तो अभी कूटने के लिए तो सारा जो मटेरियल है, तुलसी के पत्ते, पुदीने के पत्ते, अदरक, फिर सौंफ, जीरा, ये सब मैंने, और ज्येष्ठ मध और दालचीनी, ये सब मैंने कूटने के लिए ले लिए हैं लवंग के साथ। ये अच्छे से कूट लेने हैं, जितने आप कूट सकते हो उतना स्वाद उसमें ज़्यादा जल्दी उतरेगा। दोस्तों, कूटते कूटते ही इसमें बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही है, एरोमा आ रहा है, स्वाद दिख रहा है उसका कि कितना मस्त स्वाद आने वाला है। आप चाहो तो उसको मिक्सर में से भी ग्राइंड कर सकते हो, पर इससे अगर कूटते हैं तो थोड़ा सा कोर्स रहेगा वो, फिर बाद में हम उसको स्ट्रेन कर सकते हैं। अब हम एक एक चीज़ इसमें डालेंगे। सबसे पहले पानी ऐड कर देंगे ताकि हमारा टाइम बच जाए। पानी थोड़ा सा गर्म होने में टाइम लगेगा। मैंने 500 ml जितना पानी लिया है। इसमें 2 या 3 कटोरी, 2 बाउल भर के ये बनने वाला है, मतलब 3 से 3.5 कप जितना बनेगा। फिर इसमें एक एक करके हम सब कुछ ऐड करने जा रहे हैं। अभी जो कूटा है वो सबसे पहले मटेरियल डालेंगे क्योंकि उसका एक्सट्रैक्ट हमें चाहिए, अच्छे से उसमें स्वाद उतरना चाहिए। फिर इसमें 4 या 5 छोटे से ड्राइड आंवले के टुकड़े डाल रही हूँ। आप फ्रेश आंवला भी ले सकते हैं। इसमें अजवाइन डाल रही हूँ, कलौंजी डाल रही हूँ, 1-1 टीस्पून ली है मैंने। इसमें 1 टीस्पून जितनी हल्दर पाउडर, टर्मरिक पाउडर डाल रही हूँ। ½ टीस्पून जितना इलायची पाउडर डाल रही हूँ। और 1 टीस्पून जितना कोठा या कवट का पाउडर डाल रही हूँ। ये पित्त शामक होता है। इसमें सारी चीज़ें जो हमने बहुत न्यूट्रिशियस है ऐसी ही ली है। जैसे ये कोठा जो है पित्त शामक होता है,
फिर अदरक भी पित्त शामक होता है। आंवला तो त्रिदोष नाशक है, वात पित्त कफ सारे के सारे दूर करता है आंवला। तो आंवले को अमृत फल भी कहते हैं। तो आंवला भी है, कोठा भी है, इसमें अजवाइन भी है जो गैस दूर करती है। जीरा और सौंफ भी डाइजेशन के लिए अच्छे हैं। दालचीनी आपके लिए शुगर कंट्रोल में रखती है आपकी। ज्येष्ठ मध आपका गला ठीक रखता है। पुदीना भी डाइजेशन में आपको मदद करेगा और आपका गला भी साफ रखेगा। तुलसी के पत्ते भी आपके कफ के लिए बहुत अच्छे हैं। तो अब हमने ये जो सारा पानी उबलने के लिए रख दिया है, उसको अच्छे से 10-15 मिनट तक जितना उबालो उतना उसमें एक्सट्रैक्ट आने वाला है। ये पानी जो है आप अगर घर पर बना के रखते हो तो रोज़ थोड़ा थोड़ा फ्रिज में रख के फिर पी सकते हो गर्म करके। उसको गर्म पियो तो ज़्यादा अच्छा है, फिर वेट लॉस के लिए भी काम में आएगा गर्म पियो तो। और अदरवाइज़ भी आप उसको नॉर्मल टेम्परेचर जैसे रख के पी सकते हो। 2-3 दिन फ्रिज में आराम से इसको रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे तो ये सारी चीज़ें हमने खाने वाली ही यूज़ की है, तो बिना गलनी के, बिना गाले हुए भी, बिना स्ट्रेन किए हुए भी उसको हम ये पूरा खा सकते हैं। एडिबल है, ऐसे नहीं है कि कुछ बिना खाने वाला डाला है। तो सब कुछ इसमें, ये सारे पत्ते वगैरह भी हम लोग चबा के खा सकते हैं। पर जिसको पसंद नहीं है उसको हम लोग स्ट्रेन करके दे सकते हैं। तो इसको अच्छे से उबलने देंगे 10-15 मिनट तक। उबलना शुरू हो गया, इसमें लेमन ग्रास भी थोड़ा सा कट करके डाल देते हैं। मैं इसको स्लो फ्लेम पे ही रख रही हूँ, लो टेम्परेचर पे ही रख रही हूँ। एक बार सारे अच्छे से भीग जाएंगे, पूरा उसमें पानी सोख लेंगे, फिर जल्दी से वो अपना सारा एक्सट्रैक्ट उसमें उतरेगा पानी में। देखिए सब उसका जो साइज़ है, हमने वैसे भी क्रश तो किया ही था, थोड़ा सा कोर्स हमने कूट लिया था, सब अभी पानी से थोड़े थोड़े फूल गए हैं। अब हम उसको बड़ी आंच पे, बड़ी फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे कर सकते हैं। हमने 500 ml जितना पानी लिया था, अभी वो थोड़ा सा कम हो जाएगा उबल के। तो इसका मतलब उसमें पूरे एक्सट्रैक्ट पानी में आ गए हैं सभी चीज़ों के, सभी इंग्रेडिएंट्स के। उसको हम उकाड़ा या काढ़ा भी कहते हैं। तो ये नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर है, डिटॉक्स करता है बॉडी को, स्ट्रेस रिलीव करता है, रिलीफ देता है हमें, डाइजेशन को बूस्ट करता है, कफ और कोल्ड से हमें बचाता है, क्योंकि वात पित्त कफ तीनों के तीनों इसमें अमृत फल और कोठा, अमृत फल जिसको आंवला कहते हैं वो है, कोठा है। तो इसमें सभी चीज़ें हैं जो आपके बेसिक आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स कहेंगे इनको, जो पूरे हमारे घर में मोस्टली होते ही हैं। आप इसमें कुछ भी माइनस या प्लस ज़रूर कर सकते हो, आपके यहाँ पे जो भी अवेलेबल है वो आप ले सकते हो। जैसे चाय में डालना है तो आपको इसमें कोठा पाउडर, आंवला नहीं डालना है। कोठा या आंवला चाय में नहीं चलेगा। आपको दूध वगैरह इसमें ऐड करना है तो जो खट्टी चीज़ है इसमें नेचुरली हम नहीं ऐड करेंगे, जैसे आंवला है या कोठा है। बाकी चाय बनानी है, सुबह की चाय भी आपको, सुबह शाम की चाय पीनी है तो अदरक, पुदीना, तुलसी, लौंग, फिर दालचीनी, ज्येष्ठ मध, ये सब चाय के लिए चलते हैं। तो अब हर्बल टी भी बना सकते हैं इसकी, जिसमें हम दूध वगैरह भी डाल के पी सकते हैं। और रोज़ पियेंगे तो नेचुरली हम लोग अच्छा स्टैमिना मेंटेन होगा हमारा, एनर्जी भी आएगी, क्योंकि हम इसमें अगर चाहिए तो आप मध या जैगरी या शुगर भी ऐड कर सकते हैं। तो एनर्जी ड्रिंक भी कह सकते हैं हम इसको। फिर विटामिन सी भी आएगा, क्योंकि इसमें हमने आंवला डाला हुआ है, और चाहिए तो नींबू भी थोड़ा सा डाल सकते हैं। तो विटामिन सी भी आया है इसमें हमारे यहाँ पे। तो मल्टीविटामिन हर्बल ड्रिंक हम ऐसा कह सकते हैं इसको।
देखिए अच्छे से उबल रहा है। हल्दी भी जो होती है शुगर कंट्रोल के लिए अच्छी होती है, तो हल्दी भी डालना इसमें अच्छा रहता है। गला भी उसमें हमारा साफ रहता है हल्दी से। इवन अगर आपको टेम्परेचर है, मतलब ताव आया है, फीवर आया है, तो उसमें भी ये उकाड़ा आप में आपके काम आएगा, क्योंकि ये सारे ही सारे नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर्स हैं, सारे इंग्रेडिएंट्स। और इस तरह रोज़ गरम गरम पियेंगे। सिप पीना, इसको सिप बाय सिप है, तुरंत मुंह में लगा लिया और पी लिया, गिलास ख़त्म कर दिया, ऐसा तो गरम वाला तो नहीं पियेंगे हम, तो सिप बाय सिप ही पियेंगे। इवन ठंडा भी पीते हो, नॉर्मल टेम्परेचर भी पीते हो, तो आपको सिप बाय सिप पियो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। अब इसमें एक उबाल आ चुका है, अच्छे से उबला हुआ है। उसमें हम अभी डालेंगे थोड़ी सी चिया सीड्स, लगभग 1 टीस्पून जितनी चिया सीड्स। चिया सीड्स के बाद सनफ्लावर सीड्स ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून। सनफ्लावर सीड्स ऐड कर रही हूँ। फिर थोड़े वाटरमेलन के, तरबूजे के बीज, ये हम लास्ट में ऐड कर सकते हैं क्योंकि ये सॉफ्ट होते हैं, वैसे भी चबा के खाना उनको अच्छा रहता है। और थोड़े से पम्पकिन सीड्स भी ऐड कर रही हूँ। फिर लास्ट में डालिया या सत्तू का थोड़ा सा मैं उसमें 1 टीस्पून जितना सत्तू का बारीक पीसा हुआ सत्तू इसमें डाल रही हूँ। ये भी हेल्थ ड्रिंक है, हेल्थ के लिए अच्छा है सत्तू भी। छोटे बच्चों के लिए भी बहुत ही अच्छा काम में आएगा ये। बस अभी 5 मिनट तक और उबालेंगे और उसको हम सर्व कर देंगे। अभी हाई फ्लेम पे उबाल सकते हैं। अब क्योंकि लास्ट में हमने सत्तू ऐड किया, थोड़ा सा हिलाते रहना पड़ेगा हमको, नहीं तो वो सत्तू वाला जो आटा है वो नीचे चिपक जाएगा। और जहाँ तक बने हम इसको बिना छाने ही पिए तो अच्छा रहेगा, पर बच्चों को, जैसे मैंने कहा कि बच्चे बिना छाने नहीं पियेंगे क्योंकि ये सारा खा नहीं सकते वो, या खाने में शायद उनको अच्छा नहीं लगेगा, तो हम उसको छान के भी दे सकते हैं। दोस्तों ऐसे तो ये ऑल सीजन ड्रिंक है, पर अगर आप गर्मी में इसको पी रहे हो तो नेचुरली गर्म चीज़ें इसमें कम डालना है, कम मात्रा में डालनी है। जैसे अदरक है, अजवाइन है, लौंग है, ये सारी गर्म चीज़ें हैं, तो गर्म चीज़ें गर्मी के सीज़न में अगर डालनी है तो बहुत कम मात्रा में डालनी चाहिए। बाकी सब चीज़ें जो इसमें है वो पूरी की पूरी ऑल सीजन हम ले सकते हैं। चलो अभी हम इसको सर्व करते हैं। अब मैं इसको अलग अलग इससे सर्व करूंगी। एक में मैं शहद के साथ सर्व करूंगी, तो मैं उसमें शहद डाल रही हूँ, मध डाल रही हूँ। एक में मैं जैगरी पाउडर या गुड़ ऐड कर रही हूँ। आपको जितना चाहिए उस हिसाब से स्वाद आप ले सकते हो। और एक में मैं नींबू निचोड़ रही हूँ, आपको जितना चाहिए टेस्ट के हिसाब से।
अब मैं उसमें ऐड कर रही हूँ हमने टर्मरिक पाउडर ऐड की है, इसलिए इसका कलर हमें येलो दिखेगा, येलोइश ब्राउन। इसको सहज थोड़ा सा हिला देंगे ताकि मध वगैरह जो है अच्छे से उसमें मिक्स हो जाए। इसमें नींबू डाला है तो ये मिक्स हो जाएगा। और ये जैगरी वाला, तो ये तीनों हेल्थ ड्रिंक तरीके से इम्यूनिटी बूस्टर्स हैं, अच्छे से हमारे लिए काम में आने वाली चीज़ है। तो रोज़ अगर हम इसको पीते हैं तो वेट लॉस में भी काम में आएगा, डाइजेशन तो इम्प्रूव करता ही है। तो ये रहा हमारा इम्यूनिटी बूस्टर हेल्थ एंड हर्बल ड्रिंक। तो दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा इस चैनल को, लाइक कीजिएगा वीडियो को, शेयर कीजिएगा वीडियो को, और हेल्दी खाइए पिए और स्वस्थ रहिए। नमस्कार।